नमस्कार, आप देख रहे हैं मूड ऑफ नेशन। मैं हूं आपके साथ अनामिका सिंह। आपको बता दें, WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भारतीय दवाइयों को लेकर अलर्ट जारी किया है। WHO का कहना है कि भारतीय कफ सिरप से बच्चों की जानें जा रही है। गाम्बिया में बच्चों की मौत का कारण भारतीय कफ सिरप ही है। WHO ने 4 भारतीय कफ सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है। WHO ने बुधवार को भारत की फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के बनाए 4 कफ सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है। WHO का कहना है कि यह न केवल गाम्बिया जैसे देशों में बल्कि भारत के लिए भी बेहद गंभीर है। WHO ने कहा है कि गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत गुर्दों की हालत बेहद खराब हो जाने की वजह से हुई है। WHO की मेडिकल रिपोर्ट में कहा गया है कि गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत के बाद दवा की जांच कराई। प्रयोगशाला में हुई जांच के दौरान इन सभी सैंपल्स में ज़रूरत से ज़्यादा ही डायथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा पाई गई है। जांच रिपोर्ट आने के बाद WHO के प्रवक्ता ने कहा कि कफ सिरप पीने से गुर्दे की गंभीर चोटों और बच्चों में 66 मौतों से संभावित रूप से जुड़े हुए हैं। WHO के महानिदेशक टेड्रोस एधनोम घेब्रेयेसस ने बुधवार को संवाददाताओं से कहा, ये 4 दवाएं भारत में मेडेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा बनाई जाती है, जो खांसी की दवा के रूप में इस्तेमाल होता है। WHO भारत में कंपनी और नियामक अधिकारियों के साथ आगे की जांच कर रहा है। अलर्ट के बाद भारत सरकार ने हरियाणा की उस फार्मास्यूटिकल्स कंपनी में जांच शुरू कर दी है जहां यह सिरप बनते हैं। BGCI ने हरियाणा ड्रग्स रेगुलेटरी से भी डिटेल रिपोर्ट मांगी है। रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्यवाही की जाएगी।